अजब, ये नॉइस पोल्यूशन इस कंट्री की या हिंदुस्तान की इस समय सबसे बड़ी समस्या है। बिल्कुल जी। हॉस्पिटल, स्कूल, कोर्ट, जो साइलेंस जोन है वहाँ इतना नॉइस पोल्यूशन है जी जिसकी कोई लिमिट नहीं। आपका क्या टेक है इस पर? नहीं सर, ये तो बिल्कुल सही है कि नॉइज़ पोल्यूशन तो हर जगह है। अपने इंडिया में तो सब में ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे लोग बिल्कुल हॉर्न बजाए बगैर कुछ चलते नहीं। तो आपने जो इनिशिएटिव लिया सर, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। अगर लोग में अगर अवेयरनेस आएगा, अगर लोग समझेंगे कि ये जहाँ पे हॉस्पिटल की तरफ जब पेशेंट्स रहते हैं, या कोर्ट है या स्कूल जोन है, या जहाँ पे भी जहाँ पे आप हॉर्न नहीं बजा रहे हैं, वहाँ पे थोड़ा सा अवेयरनेस लाना चाहिए। और क्योंकि ये देखिए, ये पब्लिक के ऊपर ही है। जो अगर आदमी जैसे सोचेगा वैसा कर सकता। अगर आप सोचेंगे कि हम ऐसा ऐसा करेंगे तो वो बिल्कुल सही कर सकते हैं। बट आपने जो इनिशिएटिव लिया वो बहुत बढ़िया इनिशिएटिव है सर। इसको कम होना चाहिए, और अवेयरनेस, जितना अवेयरनेस ज़्यादा आएगा उतना मतलब कंट्री के लिए बहुत अच्छा आपको होगा। लगता है कि नो टू नॉइस इम्पोर्टेंट है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट, क्योंकि नॉइज़ होना ही नहीं चाहिए। क्योंकि बिल्कुल अगर आप बाहर के कंट्रीज में आप जाते, देखिए हार्डली नॉइज़ ही नहीं होती। अगर हॉर्न हॉर्न बजाते कि अगर किसी को कोई गलती किया तो वहाँ पे हॉर्न बजाते कि तुमने गलती की भाई, देखो संभल के रहो। तो यहाँ पे तो 24 आवर्स है, बगैर बाद लोग का आदत हो जाती है सर। हॉर्न पे हाथ रहता उनका, टाँव टाँव जाते बस। तो नॉइस पोल्यूशन कम से कम गवर्नमेंट को वॉच कर कर अब इसको साइलेंस होना चाहिए और नहीं, लोगों में बिल्कुल अवेयरनेस आए। बिल्कुल होना चाहिए सर, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है। क्योंकि अगर आप देखते हैं तो बाद वक्त इतना जोर से हॉर्न तो इतने जोर से होते हैं, अगर कोई रोड क्रॉस करते रहेगा उसको मारेंगे तो एकदम आदमी ऐसा मतलब डर जाता है। कई बार होता है दिल की धड़कन बढ़ जाती है, डेफिनेटली सर, क्योंकि बहुत आजकल हॉर्न प्रेशर्स हो रहे हैं, सॉलिड हॉर्न है सर, हॉकिंग है। एकदम और जो हॉर्न की जो आवाज़ है सर, बहुत ज़्यादा है सर। उसका डेसिबल है बहुत ज़्यादा है। मतलब हम लोग बात कर रहे हैं ये 30 डिसेबल है, और यही जब हॉर्न बजता है तो ये 90 डिसेबल, 90, बढ़ के भी होता 100 होगा सर। डिसेबल। मतलब अभी इस पर अवेयर होकर लोगों को, हमें लगता है कि अब नो टू नॉइज होना चाहिए, मतलब अब साइलेंस होना चाहिए। बिल्कुल होना चाहिए सर। क्यों, जब सर आप जैसा कि आपने अभी कहा था कि रेड लाइट जब निकल जा सकती है गाड़ी से, लाल बत्ती निकल सकती है, और दूसरे और अन्य चीज़ें जब ब्लैक शीशे ब्लैक हट सकते शीशे हैं। हमें लाइक आप काले शीशे निकल सकते हैं। तो मेरे ख्याल में इसमें भी अगर हम ज़्यादा खड़ी मेहनत करें तो हम हर चीज़, अगर आप मेहनत करेंगे सर तो हर चीज़ आपको अचीव कर सकते हैं। जब अगर आप उसको इनिशिएटिव नहीं लेंगे, अगर मेहनत ही नहीं करेंगे, तो हम बोलेंगे नहीं हम मेहनत ही नहीं कर रहे, हर चीज़ हमें मिली, तो वैसा तो कभी होगा पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।